दोस्तों, जापान जैसे देशों में फोल्डेबल फोन की तरह फोल्डेबल घर भी आते हैं जो कुछ ही मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं। और तो और जहां पूरी दुनिया उड़ने वाली टैक्सी बनाने पर काम कर रही है, वहीं जापान में ये टैक्सी लॉन्च भी हो चुकी है। आखिर ये चीजें सस्ती पड़ती है महंगी चले जानते हैं। दोस्तों, जापान की लूमा कंपनी गाड़ियों को हवा में उड़ाने का सफल परीक्षण कर चुकी है और इस कार में घूमने वाले 16 प्रोपेलर लगाए गए हैं। एक एरोप्लेन को उड़ान भरने के लिए ज्यादा जगह की जरूरत होती है, इसलिए ये कार हेलीकॉप्टर की तरह उड़ान भरती है, जिसकी स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा है, जिसमें किराया भी नॉर्मल टैक्सी से काफी महंगा होगा। लेकिन फोल्डेबल घर सामान्य घर की तुलना में काफी सस्ता होता है, जो एक बॉक्स की तरह दिखाई देता है। और अब ये भारत में भी लॉन्च हो चुके हैं। इस घर को क्रेन की मदद से खोलकर महज 41 सेकंड में तैयार कर सकते हैं।